रात के 2 बजे अस्पताल में सन्नाटा था। अर्जुन ने सुना ऑपरेशन थिएटर नंबर 9 से किसी के चिल्लाने की आवाज आ रही थी। वो दौड़े, पर दरवाजा बंद था और अंदर सब कुछ शांत। सीसीटीवी चेक करने पर सबके चेहरे सफेद पड़ गए। स्क्रीन पर वही ऑपरेशन चल रहा था जो 5 साल पहले हुआ था, जब डॉक्टर और मरीज दोनों आग में झुलस कर मर गए थे। अर्जुन ने देखा, कैमरे में अब सर्जन वही था, वो खुद, और उसकी आंखों के पीछे कोई और मुस्कुरा रहा था।